نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله اتقوا الله وكونوا مع الصادقين صدق الله مولانا العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله سب شريك ہو جائے الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله درد عالم کے مارے ہوئے کیا دے درد عالم کے مارے ہوئے کیا دیتے ہیں ہم تو بس ان کی نگاہوں کو دعا دیتے ہیں ہم تو بس ان کی نگاہوں کو دعا دیتے ہیں اللہ اللہ کیے جانے سے نالہ حاملے ارے اللہ اللہ کیے جانے سے اللہ حاملے یہ اللہ والے ہیں یہ اللہ والے ہیں جو اللہ سے ملا دیتے ہیں یہ اللہ والے ہیں جو اللہ سے ملا دیتے ارے بندہ بندہ ہے خدا کا تو گدا بن ان کا جو فقیروں کو شہنشاہ بنا دے تے ہیں جو فقیروں کو شہنشاہ بنا دے تے ہیں یاد آتی ہے مدینے کی ظہوری جب بھی یاد آتی ہے مدینے کی ظہوری جب بھی چند آنسو شب فرقت میں بہانے اے چند آنسو
شب فرقت میں باد اللہ اللہ اکیے جانے سے اللہ ہم نے اللہ والے جو اللہ سے ملا دے تے حضرات سادات کرام شہزادگان حضور امیر ملت علماء کرام رات خان شیری بیان سامعین دی وقار جیسا کہ آپ کے علم میں ہے کہ آج کی یہ محفل پاک ہر سال کی طرح اس سال بھی آپ صاحب نے اپنے بزرگ جناب بابا جی محمد صادق صاحب اب سب تو کی لگتے سن دادا جی آپ سب کے دادا جی حافظ حاجی محمد صادق صاحب ان کے ختم پاک اور سالانہ ان کے عرس پاک کی یہ تقریب ہر سال کی طرح اس سال بھی منعقد ہے. اللہ کا بندہ ہونے کی یہ بڑی نشانی ہے. ویسے تو آپ کو پتا ہے بڑے بڑے لوگ دنیا سے گئے ہیں, کوئی نام لینے والا بھی نہیں ہے, کوئی ذکر کرنے والا بھی نہیں ہے, لیکن جس کا ذکر ہر گھڑی ہوتا ہے, جو بھی بندہ آتا ہے سلام پیش کرتا ہے, ہم بھی آئے ہیں, فاتحہ شریف پڑھی ہے, دعا کی ہے پھر اندر آئے ہیں, تو جو بھی بندہ مسجد میں آتا ہے یہ یعنی ایک سمجھ لیں کہ اللہ کا بندہ ہونے کی ایک نشانی ہے کہ یہ بندہ جو دنیا سے گیا ہے یہ اللہ کا موقع. کیونکہ جب بندہ دنیا میں اللہ کا ذکر کرتا ہے, اللہ اللہ کرتا ہے, تو پھر رب فرماتا ہے جب وہ دنیا سے چلا جاتا ہے نا تو اللہ اس کے ذکر کو پھر عام کر دیتا ہے, اس کے ذکر کو عام کر دیتا ہے, پھر وہ بندہ دنیا میں نہیں بھی ہوتا لیکن اس کا ذکر ہوتا رہتا ہے. حضرات گرامی قدر یہ ماہ جمادی الثانی ہے اور اس مہینے کی دو بڑی نسبتیں ہیں. حضرت سیدنا صدیق اکبر کی نسبت بھی اس ماہ مبارکہ کو حاصل ہے اور خاتون قیامت, خاتون جنت, سیدہ نساء العالمین, جیسے کہ میرے عزیز نے آپ کو بتایا کہ الفاطمہ تو بدعت منی, میرے آقا نے فرمایا کہ فاطمہ میرے جگر کا ٹکڑا ہے. حسان شاہ صاحب نے آپ کو بتایا نا فاطمہ میرے جگر کا ٹکڑا ہے. ان کی ولادت باسعادت یہ آنے والے دو تین دنوں کے بعد 13 تاریخ کو 20 جمادی الثانی ہوگی غالباً, تو 20 جمادی الثانی کو ان کی ولادت کا دن ہے. تو اس ماہ مبارکہ کو یہ نسبت حاصل ہے. میں نے جو آیت کریمہ تلاوت کی ہے اللہ کریم ارشاد فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنو, اس کے مخاطب ہے ایمان والے, اور اللہ تعالی نے قرآن کریم میں کوئی ایک دو مقام پر نہیں 80 مقامات پر اس طرح سے ارشاد فرمایا, یعنی 80 مقامات پر جن کو خطاب فرمایا ہے وہ ایمان والے. آمنو اے ایمان والو کیا کرو, اتق اللہ, تقوی اختیار کرو. تقوی سے مراد کیا ہے کہ تم نماز پڑھو. ابھی جیسے اکرم شاہ صاحب پتہ نہیں چلے گئے ہیں, اور جنات خانوں کو اور نقیبوں کو یہ بڑا مسئلہ ہے کہ بس ان کا ان پا جب وقت ختم ہوا, ان پا اپنا پروگرام ہوا تو بس پھر وہ گئے. تو آپ کو اللہ سلامت رکھے, آپ بیٹھے ہوئے ہیں, اور اے بھی بڑا ایک ایوی کئی لوگوں میں بھی چل جائے بھائی, جو آتے ہیں نا یہ اللہ کی رضا کے لیے آتے ہیں, کسی ناد خان کے لیے نہیں آتے یا کسی اور بندے کے لیے نہیں آتے. تو وہ شاہ صاحب بات یہ آپ نے ادھر ادھر کر دی, پا شاہ صاحب فرما رہے تھے میرے جد اعلیٰ حضرت قبلہ عالم امیر ملت, یاد رکھیں نسبت بڑی چیز ہے, نسبت بڑی, نسبت سے انسان کا مقام جو ہے وہ تبدیل ہو جاتا ہے. مثال کے طور پہ یہ دیکھو نا, ایک بٹھے سے دو اینٹیں بنتی ہیں,
एक ही भट्ठे से दो ईंटें बनती हैं, एक ईंट मस्जिद में लग गई और एक ईंट बाहर गली में लग गई। जो ईंट मस्जिद में लग गई वहां आप जूता लेके आ नहीं सकते, और जो ईंट गली में लगी वहां जूते के बगैर जा नहीं सकते। अब ये तब्दीली कैसे हुई? निस्बत की वजह से। निस्बत की वजह से, जैसे कि मेरे आका नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस मकाम पर तशरीफ फरमाया और उस मट्टी का दर्जा फरमाया कि अर्श आला से भी अफजल है, खाने काबा से भी अफजल है, जिसको चौथे दर्जे की निस्बत है हुजूर के जिस्म पाक के साथ, मट्टी मट्टी के साथ चटाई, चटाई के साथ सिरपा जनाब बोरिया और फिर कफन, फिर हुजूर का जिस्म पाक, तो उस चौथे दर्जे की निस्बत वाली जो मट्टी है उसका मर्तबा अर्श आला से भी अफजल खाना है काबा से, क्योंकि हुजूर के जिस्म से उसकी निस्बत हो गई। तो निस्बत से मकाम तब्दील हो जाता है। इसमें बड़ी और भी मिसालें हैं हमारे पास। बहरहाल अर्ज कर रहा था कि इत्तकुल्ला तकवा अख्तियार करो। तकवे में क्या है कि नमाज अदा करो, नेक अमल करो, नेक काम करो। शाह साहब अभी आपको बता रहे थे कि हजरत क़िबला आलम अमीर मिल्लत पीर जमात अली शाह साहब, जिनके हम मुरीद हैं और भी काफी सारे पीर भाई ये बैठे हुए हैं, वो फरमाया करते थे कि भाई जान जाए तो जाए पर नमाज ना जाए। लेकिन आजकल हमने उल्ट कर लिया, हमने उल्ट कर लिया। और याद रखें रिज़्क़ अल्लाह है, रिज़्क़ अल्लाह ने जो लिखा है वो आपको मिलना ही मिलना है, लेकिन हम क्या करते हैं उस रिज़्क़ को हलाल की बजाय हराम कर लेते हैं। कल ही एक जगह से पे बात हो रही थी तो मैंने उस साथी से कहा, मैं क्या भाई रिज़्क़ तो वो है जो तुम्हें मिलना है, अब ये तुम्हारी मर्जी है कि उसको अगर हलाल तरीके से इस्तेमाल करोगे तो उसमें फिर बरकतें होंगी, और अगर तुम हराम तरीके से इस्तेमाल करोगे या लोगे इनपा तो फिर उसमें बरकत ख़त्म हो जाएगी इनपा। तो आज का दौर बड़ा अजीब दौर है कि इस दौर में रिश्वत जो है उसको बुराई समझा नहीं जाता, करप्शन को बुराई समझा नहीं जाता, ये चोरी को बुराई समझा नहीं जाता, ये डाके को बुराई समझा ही नहीं जाता। भाई ये तो चीज़ें आप आपके सामने आ गई हैं सारी, और ये पिछले 8 महीनों में तो आपने खुद तजर्बा भी कर लिया है। पिछले 30 सालों का शायद तजर्बा आपका शायद सही ना हो, लेकिन ये 8 महीनों का तजर्बा तो आपका ठीक हो जाना चाहिए ना, कि 8 महीनों में खजाना पूरा खाली हो गया है लेकिन आप फिर भी समझ रहे हैं कि नहीं बिल्कुल सब ठीक है। तो वैसे रो रहे हैं, कौम रो रही है, लेकिन रोए किसके आगे बताएं किसको? कुछ सुनने वाला नहीं है। पहले तो फिर भी कुछ सुनने वाला था, लेकिन अब तो कुछ सुनने वाला भी नहीं है जनाब, क्योंकि कौम ने खुद ही अपने पाँव पर कुल्हाड़ी मारी हुई है। तो इत्ता कुल्ला फरमा के तकवा अख्तियार करो। अब तकवे में नमाज सबसे पहले है। अमीर मिल्लत फरमाते कि नमाज जान जाए तो जाए पर नमाज, तो नमाज बुराई से बचाती है, बेहयाई से बचाती है। और जब आप नमाज पढ़ते हैं तो अल्लाह का कुर्ब हासिल होता है, अल्लाह के रसूल का कुर्ब हासिल होता है, और मदीने वाले से आपकी निस्बत ज़्यादा कामिल होती है, आपकी निस्बत ज़्यादा कामिल होती है, और आपके रिज़्क में बरकत होती है, रिज़्क में घर में परेशानियाँ दूर होती हैं, परेशानियाँ ख़त्म होती हैं, और घर में अल्लाह की रहमतों का नज़ूल होता है। अल्लाह आज हमारे घरों में, क्योंकि हमने काम वो किए हुए कि वो रहमत के फरिश्ते घर में आते नहीं, क्योंकि हमने काम ही ऐसे कि हुजूर ने ये सारी चीज़ें हमें पहले बता दी ना कि भाई ये अगर होगा तो फिर अल्लाह की रहमत के फरिश्ते नहीं आएंगे, तो हमने उनके लिए पाबंदी लगा दी है कि भाई तुमने तो आना ही नहीं है, हमने ये काम करने हैं। तो जब घर में खैर बरकत नहीं होगी, आज के दौर का हर इंसान परेशान है, हर दूसरा बंदा आप देख रहे हैं ना परेशान है। तो क्यों परेशान है? इसलिए कोई कारोबार की वजह से परेशान है। मुझे तो सुबह से शाम तक जितने भी मिलते हैं उनमें से कोई एक भी ऐसा नहीं मिलता जो कहे जी बिल्कुल अल्लाह का फजल है, कोई ऐसा मसला नहीं है। हर बंदा ये कहता है जी मेरी ये परेशानी, मेरी ये तकलीफ, मेरी ये मुसीबत, मेरा ये मसला ही पा। तो ये परेशानियाँ इस वजह से हैं कि हम दीन से दूर हो चुके, हुजूर की निस्बत से दूर हो चुके और अल्लाह और उसके रसूल से गाफिल हो चुके। आज अगर आप परेशानियों से निजात चाहते हैं और रिज़्क़ में बरकत चाहते हैं, अपने कारोबार में खैर बरकत चाहते हैं,
तो उसका एक ही तरीका है कि आप वापस अपने निस्बतों की तरफ आ जाए, फिर देखे क्या होता है। और ये याद रखे जो बंदा निस्बत वाला है ना, उसको कमी नहीं रहती, क्योंकि जो निस्बत वाला होता है ना, उसको पता होता है पीछे मेरे साई है। अगर मेरे जद्दे आला पता क्या फरमाया करते, मेरे मिल्लत क्या फरमाया करते थे, वो फरमाया करते थे कि मेरा मुरीद हो, मेरा मेरे सबकों पर अमल करने वाला हो, मेरे सबकों पर अमल है। आप फरमाते हैं मैं अपने मुरीद की दुनिया का भी जामिन हूँ, आखिरत का भी जामिन हूँ। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, नारे हैदरी, नारे हैदरी। आस्ताना अली अलीपुर सईदा शरीफ, हजूर किबला पीर सैयद मुनव्वर हुसैन शाह साहब जमाती, जीवे जीवे। आप फरमाते हैं कि मैं अपने मुरीद की दुनिया का भी जामिन हूँ, आखिरत का भी जामिन हूँ। उसको दुनिया में कमी आ जाए जमात अली को पूछे, उसको कयामत में कमी आ जाए तब भी जमात अली को पूछे। हुजूर गौसे पाक फरमाते हैं कि मेरा मुरीद हो, मैं मशरक में हूँ और वो मगरब में हो, तो वो फरमाते हैं कि वो मुझे याद करे तो मैं वहां से इंफा उसका इंफा काम करता हूँ, या सतर्कोशी करता हूँ, या जो भी उसकी हाजत है वो मैं पूरी करता हूँ। और हुजूर गौसे पाक फरमाते हैं कि मैंने दरोगा जहन्नम का रजिस्टर जो है वो चेक किया, जहन्नम का जो दरोगा है उसका रजिस्टर चेक किया, और मैं कि मेरे किसी मुरीद का नाम उसमें शामिल नहीं था। ये है निस्बत। जब अल्लाह के बंदे से आप जुड़ जाते हैं ना, किसी से जुड़ जाते हैं, तो फिर क्योंकि यहां ये हाथ लिया एक के हाथ में, ऊपर सब के हाथ आ गए। हम हैं नक्शबंदी, हम क्या है नक्शबंदी, यानी मेरी निस्बत है मेरे जद्दे आला हजरत पीर सैयद नूर हुसैन शाह साहब। मैंने अपना हाथ उनके हाथ में दिया, उनसे मुरीद हुआ, उनसे बैत की, उनके हाथ के ऊपर अमीर मिल्लत का हाथ, अमीर मिल्लत के हाथ के ऊपर आगे चले जाएं बाबा जी फकीर मोहम्मद, आगे फिर चलते जाएं चलते जाएं हजरत ख्वाजा बहाउद्दीन नक्शबंद बुखारी, इसी तरह ऊपर जाएं पा तो हजरत सैयदना इमाम जाफर सादक, हजरत सलमान फारसी, और फिर हजरत सैयदना सिद्दीक अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, जो हमारे मुर्शिद कामिल व अकमल है, जो हमारे मुर्शिद है। लोग ऐसे ही जहनों को ख़राब करने की जस्तजू और जसारत और कोशिश करते हैं। ओलो जी मुनव्वर शाह भी इन पा जनाब राफजी हो गया, इरफान शाह भी राफजी हो गए इन पा। हमारे अकीदे इतने मजबूत और पुख्ता हैं कि दुनिया की कोई ताकत हमारे अकीदे को इधर उधर नहीं कर सकती, इसलिए कि हमारे अकीदे पर हमारे बुजुर्गों का पहरा है, हमारे बुजुर्गों का पहरा है, वो हर वक्त देख रहे हैं। और हमें पता है पा किला हमारा मजबूत है, किला हमारा इन्होंने पेश कोई नहीं जानती, जिसने पेश कोई नहीं जानती पा, तो फिर हमें वो जड़ी नेड़े वाली गल होती है ना जी, वो चवला मारन वाली पा, फिर वो मार दे नहीं पा। भाई अगर जरूरत है तो मैदान में आओ ना, हम कहते हैं कि मैदान में आओ, तो जिसने बात करनी है मैदान में आओ। ऐसे होते उधर बैठ के कोई मैनू लंदन तो मैं वहां पास, मैनू किसी ने एक को भेजी जी चिट्ठी पा जनाब, है मौलवी फलाना जो ने लिखा, मैं पता कर मौलवी का केड़ा है मौलवी पा, तो इनू या मेरे को बुला या मैनू दस कितने वे, तो मैं उत्थे जाना वा। इतों मैंने किसी ने भेजे पिछले दिनों, और मैं आख्या यार यदा पता तो करो, मैं तो लभना पाया इनू कि है कितने वे, मैंने पता तो लगे, मैं तो जानते ही कौन है, कौन है मौलवी वो तो फैल। मैं क्या मैंने दसो कितने वे पा जनाब, मैं उन्होंने क्या, मैं आख्या यार जे मौलवी का तू ना लिखे था थले, यदा कोता पता दस दे फिर वो गल करिए चल के, कि भैया तू लिखा दे ते तेरे को कोई सबूत सबूत है तो दस, तो जे लंदन होया तो फिर तो असं हूँ कोर्ट च खड़ा ना, तो एक लख पाउंड नहीं पा, मैं 50 लख पाउंड का क्या अपने वकील नूं कि 50 लख पाउंड का ये पा अरजाना जाने जो कर रहा, तो साडे अकीदे अल्लाह अलहम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल तरह बड़े मजबूत ने ते पुख्ता ने, इधर उधर कोई नहीं हो सकते ना, क्योंकि पहरा उत्ते साइया का असं कुबे खसमे हाँ, और साइया वाले असी साइया वाले हैं पा, तो जो बंदा साइया वाला ना उन्होंने कुछ भी नहीं होता, कुछ नहीं होता पा। इस वास्ते हजरत सैयदना सिद्दीक, मैंने अर्ज कर रहा था कि यहाँ एक के हाथ में हाथ दिया ऊपर सब के हाथ आ गए, सैयदना सिद्दीक अकबर और सिद्दीक अकबर के हाथ पर हुजूर का हाथ, और मेरे आका फरमाते हैं मा सम्मल्ला सदरी
فی صدر ابی بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ، حضور فرماتے ہیں کہ اللہ نے جو کچھ میرے سینے میں ڈالا، جو کچھ میرے سینے میں اللہ نے، وہ سب میں نے صدیق اکبر کے سینے میں ڈال دیا، وہ سب صدیق اکبر کے سینے میں ڈال دیا. اور صدیق اکبر ختم نبوت کے مجاہد اول، ختم نبوت کے، ویسے تو آپ کے بہت سے کار ہے نمایاں، بہت سے اسلام لانے سے لے کے آپ کے زندگی کے آخری ایام تک، آخری دن تک، کوئی دن ایسا نہیں ہے جب آپ نے دین کا کام نہ کیا. وہ تو بہت بڑی شخصیت نا سیدنا صدیق اکبر. میرے جد اعلیٰ امیر ملت ہے فرمایا کرتے تھے کہ بھائی جس دن میں کوئی دین کا کام نہ کر لوں میں کھانا کھانا حرام سمجھتا ہوں، جس دن میں کوئی دین کا کام نہ کر لوں کھانا کھانا حرام سمجھتا ہوں. یعنی دین کا کام کرتا ہوں، دین سے مراد کیا ہے؟ یہ دیکھیں ہم آئے ہیں سفر کر کے، صبح ہم نے نکلے ہیں 9 بجے گھر سے، پا تو گئے ہیں قصور، وہاں جمعہ پڑھایا ہے، جمعہ پڑھا کے وہاں سے نکلے ہیں آپ کے پاس آئے ہیں. اب 4 گھنٹے تو آپ نے نعتیں سنی ہیں نا، 4 گھنٹے، 4 گھنٹے آپ نے نعتیں سنی ہیں، بات پلے نے پتہ نہیں کو پلے تھوڑے پی ہے کہ نہیں 4 گھنٹے چ. ہوں میں جی گلیں کرنا پہ، یہ تھی پلے پانی نے، یہاں ادھر ادھر سٹن والیاں نہیں. اور یاد رکھو عقیدہ اگر صحیح ہے تو سب کچھ ٹھیک، اور تھوڑے کو قیمتی چیز کی ہے آخو ایمان، تھوڑے کو قیمتی چیز کی ہے ایمان. اگر تھوڑا ایمان کامل ہے نا تو پھر ستے خیر نے پھر کچھ بھی نہیں. تو اگر ایمان دے وچ متزلزل ہی پا اور ایمان ٹھیک نہیں، اور ایمان کی ہے حضور دی محبت دا ایمان، کیونکہ میں نے کہہ رہا اللہ دا قرآن فرما رہا فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم. حضور دی محبت دا کی ہے ایمان، حضور دی محبت کامل ہے تے ایمان کامل ہے، حضور دی محبت کامل نہیں تے ایمان کامل ہے. اج دیکھو نا اسی اہل سنت مختلف ٹکڑیاں دے وچ، طبقات نہیں ٹکڑیاں وچ، ٹکڑیاں وچ تقسیم ہو گئے. ایک دوسرے دی کسے نوں گالی برداشت کوری تے ہے سارے اہل سنت، ہے سارے اہل سنت، لیکن تقسیم در تقسیم، تقسیم در تقسیم، اور تقسیم در تقسیم ہو کے اسی بالکل سمٹ گئے، بالکل سمٹ گئے. اور یاد رکھو تہاڈے کول قیمتی چیز ہے ایمان، تے ڈاکو اوتھے ڈاکا ماردا جتھے کوئی قیمتی چیز ہوئے، تے شیطان نے ڈاکا کتھے مار رہا ہے؟ تہاڈے ایمان تے. شیطان نے ڈاکا کتھے مار رہا ہے؟ بھائی تہاڈے ایمان تے. تے اگر تسی اپنے ایمان دا کوئی دفاع کیتا دا تے پھر تے کچھ بھی نہیں ہونا. تے جے تسا کوئی دفاع ہی نہیں کیتا دا جی پا تو پھر شیطان نے پا جناب پھر تسی کمزور ہو گے، تو شیطان مضبوط ہوئے گا پا، تو پھر کچھ نہ کچھ ہو جانا ہے. جس طرح آج کل میں دسیا نا ہو رہا ہے، تقسیم در تقسیم ہو رہے ہیں، یہ کون کر رہا ہے سارا کچھ؟ شیطان کر رہا ہے پا. اس واسطے جتھے کوئی قیمتی چیز ہوتی ہے ناکا اتنے پہنتا ہے. تہاڈے کول قیمتی چیز ہے ایمان، اور ایمان حضور دی محبت کا نام، اور میرے نبی نے جو فرمایا اس کا نام. حضور دے صحابہ ساڈے سراں دے تاج، حضرت سیدنا صدیق اکبر تو لے کے تے آخری صحابی تک، آخری صحابی تک اسی تمام صحابہ دے غلام تے منن والے دلوں، یعنی کہ اتو تو دلوں، اور او ہدایت دے ستارے نے. میرے نبی نے فرمایا ہدایت دے. اسی طرح حضور دی اہل بیت، حضور دی اہل بیت کی پا. میں چھوٹی جی گل عرض کر لیں پا، سیدنا صدیق اکبر دی میں تو ویسے تو خیر بہت ساری گلیں نے، میں 8-8 گھنٹے کا بھی میرا ریکارڈنگ یہ موجود ہے. ختم نبوت دے مجاہد اول سیدنا صدیق اکبر، سیدنا سب تو پہلا، کیونکہ اس وقت یک دم جس نے حضور دی وفات ہوئی، حضور نے پردہ فرمایا تو یک دم بہت ساری قوتیں اور طاقتیں نے یک دم ان پہ حملہ کیتا، مانی نے زکوٰۃ بھی آ گئے،
खत्म नबूवत वाले भी आ गए पा और दीगर भी, लेकिन सैयदना सिद्दीक अकबर कुर्बान जाइए उन्होंने फिरासत तो उन्होंने फहम तो उन्होंने एक एक का जरा जनाब अपना भरपूर दिफा किया। और जिसल सहाबा ने क्या कि जनाब असं इस चीज़ को पिछे छड़ लीए तो इनू पहला कर लीए, आप बना के नहीं ये हो नहीं सकता कि मैं तुम आते हो जकात में छड़ दई है। फरमाया कि मैं एक रस्सी की भी जकात जी वही माफ नहीं करा, वो भी नहीं छड़नी पा। तो आपने सारे काम किए पा एक ही वक्त किते एक ही वक्त किए पा। तो असं उन्होंने गुलाम तो उन्होंने मनण वाले उन्होंने गुलाम तो इस तरह ही हजरत सैयदना सिद्दीक अकबर क्योंकि सब तो पहले सहाबी सब तो पहला ईमान लियाने वाले ईमान लियाने वाले यानी सब तो पहला ईमान किने लिया हजरत मर्दा चो हजरत सैयदना सिद्दीक अकबर ने औरतों चो हजरत सैयदा खदीजतुल कुबरा ने और बच्चों चो हजरत सैयदना हजरत मौलाए कायनात हजूर मौलाए कायनात ने सब तो पहला ईमान लिया। ते मेरे नबी का फरमान ही पा क्योंकि अज जिहड़ा दौर जा रहा ना बड़ा नाजुक तरीन दौर है और तुहाडे ईमान ते इस तरह डाके पै रहे हैं कि जरा सारा बंदा जाने जी अगर उहदा कोई मतलब किला नहीं ना मजबूत तो वह बस इधर उधर हो जाएगा क्योंकि इन्ने सारे बंदे ने और हर बंदा अपनी अलग अलग गल दसदा पै तो बंदे का जहन तो आप ही खराब हो जाता पता नहीं मैं हुण इहदी गल मन्ना किहदी मन्ना किहदी मन्ना किसी ना किसी पासे बेचारा फिर चला जाता है तो वह समझ लो कि ईमान अपना दया कर बैठा। आज के दौर जिस तरह आम एक गल पा कि जिन्हें अहले बैत का जिक्र किया उन्होंने शिया बना देंगे की आते हैं शिया हो गया ये राफजी हो गया जी पा ठीक है जी। तो इस तरह ही पा जनाब लेकिन याद रखो मेरे तो तुहाडे आका नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सानू यह फरमाया दसिया इन्नी तारिकुम फीकुम मुस्तकलैन किताबुल्लाह व इतराती हुजूर ने फरमाया कि ए लोगो मैं तुहाडे दरमियान दो वजनी ते भारी चीज़ा छड़ के जा रहा। फरमाया अगर तुसा इन दोवां नू मजबूती नाल फड़ के रखिया तो तुसी कदी गुमराह नहीं होवोगे। केड़ी भारी चीज़ा? फरमाया कि एक अल्लाह का कुरान एक अपनी अहले बैत अल्लाह का कुरान ते अपनी अहले बैत। अलहम्दुलिल्लाह असी अहले सुन्नत असी साढ़े एक हाथ अगर कुराने पा के तो दूसरे हाथ में अहले बैत का दामन भी है अहले बैत का। और मेरे नबी ने फरमाया कि लोगो अपनी औलाद को तीन बातें बचपन तो सिखाओ। ये आप सब के बच्चे ने छोटे छोटे हुज़ूर ने फरमाया जो छोटे ना उत्थे ही दसो इन्हों पहला की सिखाओ मेरी मुहब्बत सिखाओ। हुज़ूर ने फरमाया मेरी मुहब्बत तो मुहब्बत इस तरह ही सिखाओगे कि जिहड़ियां हुज़ूर दियां सुनतां ने बचपन तो इन्हों दसोगे बचपन तो इन्हों के जहन च पाना शुरू करोगे ही पा जनाब इन्हों पता लगेगा भी असं मुसलमान हाँ तो इस नबी के मनण वाले हाँ तो यह हुज़ूर का फरमान है तो यह सुनतां ने। हुज़ूर ने फरमाया मेरी अहले बैत की मुहब्बत मुहब्बत सिखाओ पा। तीसरी मेरे नबी ने फरमाया कि कुरान की मुहब्बत सिखाओ। हुण बचपन तो अगर अपनी औलाद नूं बच्चों नूं ये चीज़ां तुसीं ज़हन नशीन करोगे सिखाओगे तो वड्डे हो के इन्हां दा ईमान खराब नहीं होएगा इन्हां दा ईमान खराब। बस ये सबक है अज का ये पल्ले बन लो पा फिर जो मर्जी बकते रहन मौलवी या दूसरे तीसरे पा कुछ भी बकवास करते रहन तुहाडे ते किसे ते कोई असर नहीं होएगा। जिहड़े पुराने बंदे ने इन्हां दी फिक्र को नहीं पा इन्हां दे अकीदे ठीक ने पक्के ने ते जिहड़े आ नौजवान ने ना सिर्फ फिक्र इन्हां दी है। ते अगर जिहड़े बच्चे ना ये हुण वालदियां दा फर्ज बनदा है कि मैं तुहानूं दस दिता कि मेरे नबी ने इरशाद फरमाया ते वालदियां दा काम है कि बचपन तो अपने बच्चों जिस हुण हफ साहब दे बच्चे ने आ हुण तो इन्हां नूं सिखाना शुरू करो हजूर की मुहब्बत इन्हां दे सीने च पाना शुरू करो सुनता दसो इन्हां नूं कि यह भी हजूर की सुनत है इस तरह भाई खाना है अब बिस्मिल्ला पढ़ो इस तरह करके बैठो यह चीज़ा दसोगे तो बचपन चो इन्हों के जहन च बैठ जाएगी इन्हों पता लगेगा कि हजूर की सुनत ही पा। ऐ हूँ देखो ना जी अमेरिका ने रिसर्च शुरू की थी एक एक सुनत के उत्ते रिसर्च कर रहे हैं एक एक सुनत मतलब कद्दू शरीफ खाना सुनत हाथ धो के पा खाना खाना सुनत रिसर्च कर रहे हैं। हुजूर ने बकरी रखी पा
रिसर्चो ना की थी है। उनमें वक्त नहीं मैं तुम्हें दसा ही पा और डॉक्टर ने क्या पा कि वो बहुत बड़े खुद हकीम और डॉक्टर थे हुजूर के बारे में अंग्रेज डॉक्टर ने उन्हें क्या पा कि उन्होंने बकरी पाली थी। वजह क्या थी कि तमाम दूधों में से सबसे बेहतरीन दूध बकरी का, बेहतरीन दूध बकरी का। उसने कहा कि फिर बकरी की जो मेंगने होती हैं, जिसने ये रिसर्च किया, बकरी की जो मेंगने होती हैं ये आज खुद जुर्म अपना वो जरासीम होती है ना, जरासीम कुश है, यानी इनसे जरासीम फैलते नहीं बल्कि जो जरासीम होते हैं वो भी जज्ब कर लेती है, वो भी जज्ब कर ले। इसी तरह इनपा हुजूर दी बहुत सारिया सुनता थे वो रिसर्च कर रहे। मसलन हुजूर ने फरमाया ना कि जिसे तुसी रात में सोवो तो सुबह उठो तो बिस्तरे नू तीन बारी छड़ लो, चादर नू तीन बारी। हुण साइंस ने रिसर्च करके साबित किया कि वजह की है, हुजूर ने क्यों फरमाया तो वह अज इस नतीजे तक पहुंचे ने कि वजह यह वे कि जो बंदा सौंदा है तो वह जिसम के जो खुलियात ने फासद मादे ने वह जिसम तो अलग होकर बिस्तरे ते गिर जाते हैं। सुबह अगर तुसी उन्हें झाड़ लो तो जिसम तो अलग हो जाएंगे, अगर झाड़ोगे नहीं अगले दिन इस तरह ही तुसी अपने बिस्तर से फिर लेटोगे तो वह फिर दोबारा तुहाड़े जिसम च। ये साइंस ने अज साबित किया। मैं एवं एक दो मिसाल तुम दी है ना जी, जिस डॉक्टर ने सर्च की ना कद्दू शरीफ से कि उस कद्दू क्यों पसंद किया, क्यों खाते सन, वह यहूदी से जिसने रिसर्च वो मुकम्मल हुई तो उन्हें थीसिस मुकम्मल किया ना, थीसिस मुकम्मल किया तो उन्हें इस्लाम कबूल कर लिया, उन्हें इस्लाम कबूल कर लिया तो उन्होंने फौरन चुकवा लिया, उन्हें चुकवा के तो उन्होंने मरवा दिता। वो अज तक वह कोई पता नहीं, वो बीवी अज तक जी ने जी वो लभ रही है तो वह जनाब अपना कोटा में अगे पिछे सारे पास जनाब कर रही कोशिश, लेकिन जाहिर है तुम्हें पता भी है तो वह कोई पता नहीं अज तक। तो वह फिर जी रिसर्च है वो तो इन्होंने जी कैंसर दियाँ दवाइया इस्तेमाल होंदिया ना उस रिसर्च तो उन्होंने दवाइया बनाइया। इस तरह करके हुजूर दी सुनतां दी एक एक चीज़ की रिसर्च हो रही है। तो जिम्मे चलो गल आ गई तो मैं करती अर्ज कर रहा सा पाया कि इन्होंने बच्चों अज तो हुजूर की मुहब्बत सिखाओ। जब हुजूर की मुहब्बत सिखाओगे जिस तरह वड्डे होंदे जाणगे इन्होंने दिल च हजूर की मुहब्बत होएगी, हजूर की अहले बैत की मुहब्बत होएगी और कुरान की मुहब्बत होएगी, इनका ईमान मजबूत पुख्ता रहेगा। अल्लाह ताला तुहाडी मेरी हाजरी कबूल मंजूर पाए।